يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فإن آمنوا بمثل ما آمنتم به فقد اهتدوا وقال الله تبارك وتعالى في موضع آخر ألف لام ميم أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون حاضرین جمعہ دوستو بزرگو اسلامی بھائیو ہماری مائیں اور بہنیں ہر قسم کی مدح و ثنا کبریائی بڑائی اور بزرگی اس وحدہ لا شریک خالق کائنات مالک ارض و سما کے لیے لائق و سزاوار ہیں جو ہم سب کا خالق و مالک مربی پالنہار نگہبان و نگہدار ہے۔ بعدہ انگنت درود و سلام نازل ہوں اللہ کے تمام بھیجے گئے انبیاء کرام پر، خصوصیت کے ساتھ احمد مجتبیٰ محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم پر، جن کے ذریعے سے اللہ تعالیٰ نے ہمیں اسلام کی دولت سے مالا مال کیا، اللہم صلی وسلم مبارک علیہ۔ آج کے خطبہ جمعہ میں جس موضوع سے متعلق کچھ باتیں آپ کے بیچ رکھنا چاہتا ہوں وہ ہے دولت ایمان اور صحابہ کا امتحان۔ ایک مسلمان جو پکا مومن ہے، جو پکا مسلمان ہے، وہ ایمان کی قدر و قیمت کو اچھی طرح سے جانتا ہے، کیونکہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا ایمان کے اندر بھی ایک ٹیسٹ موجود ہے، اور کچھ صفات بتائے اور کہا جو ان جملہ صفات کے حامل ہوں گے وہ ایمان کے ٹیسٹ محسوس کر لیں گے، اس کے ذائقے کو محسوس کر لیں گے، ایمان کی حلاوت وہ ضرور اور اس کی چاشنی کو محسوس کریں۔ کون؟ جو پکا مومن مسلمان ہوگا۔ ایمان کے اندر ایک مٹھاس ہے، ایمان کے اندر ایک حلاوت ہے، صحیح معنوں میں مومن ہی اس حلاوت کو محسوس کر سکتا ہے۔ ہاں، اس ایمان کے تئیں آزمائشیں ہوں گی، بڑے بڑے مصائب آ سکتے ہیں، آپ کے گھر کاروبار بھی زد میں آ سکتے ہیں، ایسا بھی ہو سکتا ہے کہ آپ کو گھر بار چھوڑ کر کے اس ایمان کی خاطر ہجرت کرنی پڑ جائے، ہو سکتا ہے یہ ایمان آپ کی جان پر بنائے، اس ایمان کے لیے آپ کو جان کی بھی قربانی دینی پڑے، اولاد کی قربانی دینی پڑے، کیونکہ اس کی مثالیں ہیں۔ اور اللہ نے کہا بغیر امتحان کے چھوڑ دیا جائے یہ ممکن نہیں۔ الف لام میم احسب الناس، کیا لوگوں نے یہ گمان کر رکھا ہے ایوں ترکو کہ وہ چھوڑ دیے جائیں گے؟ کس وجہ سے؟ ایوں یقولو آمنا، وہ اس لیے کہ وہ کہتے ہیں کہ ہم ایمان والے ہیں، ہم مومن ہیں، ہم مسلمان ہیں۔ مسلمانوں جیسا نام رکھتے ہیں تو صرف ایمانی دعوے کی وجہ سے کیا ایوں ترکو وہ چھوڑ دیے جائیں گے؟ اس ایمانی راستے میں انہیں آزمایا نہ جائے گا۔ وہم لا یفتنون، کیا انہیں آزمائشوں سے دوچار نہیں ہونا پڑے گا؟ کیا لوگوں نے یہ سمجھ رکھا کہ انہیں صرف یہ کہہ دینے پر کہ ہم ایمان والے ہیں، مومن ہیں، مسلمان، چھوڑ دیا جائے؟ نہیں، اللہ کہتا ہے آزمائشیں ہوں،
وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ, अल्लाह ताला कहता हम तुम्हें जरूर ब जरूर आजमाएंगे। बहुत सारी चीजों से आजमाइशें होंगी, भूख और प्यास की आजमाइशें होंगी, कारोबार में घाटा देकर हम आजमाएंगे, खौफ और डर देकर के भी हम तुम्हें आजमाएंगे, और कभी जान की भी बारी आ सकती है, हलाकत की बारी आ सकती है कि इसके बारे में भी तुम आजमाए जाओ। वबशिर साबिरीन, लेकिन जो इस पर सब्र कर ले तो अल्लाह ताला फरमाता है सब्र करने वालों के लिए बशारत सुनाई। आजमाइश में नबी के सहाबा जानते हैं ईमान लाने की बुनियाद पर कितने बड़े बड़े मसाइब से गुजरते रहे, कितनी बड़ी बड़ी मुसीबतें वो झेलते रहे, तकलीफें बर्दाश्त करते रहे। हम नहीं महसूस कर सकते। हजरत बिलाल ही को ले लीजिए, एक गुलाम है, उमैया बिन खलफ के गुलाम है। उमैया बिन खलफ कुरैशी सरदार हैं और उनके गुलाम हजरत बिलाल हैं। उनको सजा देने के लिए उमैया कभी कपड़े उतरवा कर अरब की तपती हुई रेतीली जमीन पर लिटा देता, ऊपर से सीने के ऊपर भारी चट्टान भी रख दिया जाता था ताकि बिलाल करवट ना ले सके, कोई आराम और राहत महसूस ना। जुर्म क्या था? सिर्फ ईमान और कोई जुर्म नहीं। भारी चट्टान रख दिया जाता, उमैया कभी लड़कों के हवाले कर देता, लड़के हजरत बिलाल की गर्दन पर रस्सी डालकर घाटियों में गलियों में घसीटते फिरते, शाम होती पैरों के अंदर बेड़ियां डाल दी जाती और कोड़ों के जरिए से हजरत बिलाल की पिटाई की जाती। ओ मेरे भाइयों, जरा अंदाजा तो लगाओ, कोई जुर्म नहीं, किसी की जमीन नहीं हड़पी, किसी का हक नहीं दबाया, किसी को मारा नहीं, किसी को गाली नहीं दी, किसी के साथ कोई हक तलफी नहीं की, सिर्फ ईमान लाने के पादाश में, ईमान लाने के जुर्म में उन्हें इतनी बड़ी बड़ी सजाएं दी जा रही हैं। कभी मारा जा रहा है, कभी तपती हुई धूप में लिटा दिया जा रहा है, कभी गले में रस्सी डालकर घसीटा जा रहा है, और हजरत अमर इब्न आस कहते हैं मैंने बिलाल को अरब की तपती हुई रेत पर इस तरह लेटे हुए देखा, इतनी ज्यादा धूप सख्त थी कि हजरत बिलाल के जिस्म के ऊपर अगर गोश्त का टुकड़ा भी रख दिया जाता तो वो गोश्त का टुकड़ा भी मिनटों में जल भूनकर खाक हो जाता। आप अंदाजा लगाए, ईमान के लिए, इस ईमान को बचाने के लिए, इस ईमान के लिए सहाबा ने कितनी बड़ी बड़ी कुर्बानियां पेश की। फयकूल फी हाज़िहिल बलाई अहद, फिर भी हजरत बिलाल इन सारी मुसीबतों पर अहद अहद कहते कि अल्लाह एक है, उसका कोई साजी नहीं, कोई शरीक नहीं। आए मक्का वालों, आए कुरैश के सरदारों, जिसके इनकार की तुम बात करते हो, मैं कभी भी उस परवरदिगार का इनकार नहीं कर सकता, फिर भी अहद अहद के जुमले इरशाद फरमाए। और आगे बढ़िए, आज हम चंद टकों में अपना ईमान बेचते हैं, चंद पैसों के अवसर ईमान गिरवी में रख देते। मुसलमानियत नाम की कोई चीज नहीं। आदमी न शरीयत को मद्देनजर रखता है न अपने ईमान को समझता है। हमारी जो मौजूदा हालत है, अल्लाह की कसम, हमारी मौजूदा हालत पर सरवरे गरामी रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक हदीस याद आती है। आपने अपनी उम्मत से खिताब करके कहा था, बादरू बिल आमाल फितनन, ऐ मेरी उम्मत के लोगों, कयामत से पहले फितनों के
क्योंकि पूर्व कयामत जो फितने होंगे, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन फितनों की मिसाल दी। कतरी लैल मुज़लिम, वो फितने तो ऐसे होंगे शबे तारीख के टुकड़ों के मानिंद, रात के अंधेरों के टुकड़ों के मानिंद वो फितने होंगे। और फितनों की तासीर ये होगी, युस्बिहु रजुलु मुमिना व युमसी काफिरा, सुबह को आदमी मोमिन रहेगा, सुबह को तो आदमी मुसलमान रहेगा, लेकिन शाम आते आते अपने ईमान को बेच डालेगा। व युमसी काफिरा, और काफिर हो जाएगा। व युमसी मुमिना व युस्बिहु काफिरा, या शाम को तो मोमिन रहेगा लेकिन सुबह होते होते रात को ही अपना ईमान बेच देगा। और सुबह करते करते इस हालत में वो सुबह करेगा कि वो कुफ्र की हालत में होगा, वो सुबह होते होते काफिर हो जाएगा। इसकी वजह क्या होगी? कुफ्र की वजह क्या? रसूल पाक ने बताया, कुफ्र की वजह ये होगी, यबीउ दीनहु बिअरदिन मिन अद्दुनिया, लोग दुनिया के चंद सरो सामान के अवसर अपना ईमान बेच देंगे, अपने दीन को ताक पर रख देंगे, चंद चीजों के अवसर, चंद रुपए और पैसों की लालच में अपने ईमान को लोग बेच देंगे, शरीयत की परवाह ना करेंगे, हलाल और हराम को न देखेंगे और अपने दीन को फरोख्त कर देंगे। इसीलिए वो सुबह को तो मोमिन रहेगा लेकिन शाम को काफिर हो जाएगा। शाम को अगर मोमिन रहा तो सुबह होते होते कुफ्र उनको घेर लेगी, वो कुफ्र की आगोश में चला जाएगा। यह हमारी हजरत खब्बाब इब्ने अरद रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के बारे में अल्लामा जौज़ी सिफ़ातुस सफ़्फ़ा के अंदर लिखते हैं कि हजरत बिलाल हजरत खब्बाब इब्ने अरद रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को एक कौम वालों ने पकड़ कर मक्के के अंदर लाकर एक बेरहम औरत, पत्थर दिल रखने वाली औरत, उम्मे अनमार के हाथ फरोख्त कर दिया, बेच दिया। हजरत खब्बाब को भी तरह तरह की सजाएं वो औरत देती, आग के अंगारों में लिटा देती, लोहे की जिरा पहनाकर तपती हुई धूप में लिटा देती, और रात के वक्त लोहे को गर्म करके हजरत खब्बाब के सर को दागा करती थी। ये उम्मे अनमार थी। अल्लामा जौज़ी कहते हैं कि एक मर्तबा हजरत उमर फारूक रज़ियल्लाहु ताला उन्होंने अपने दौरे खिलाफत में हजरत खब्बाब से मुशरिकीन की तरफ से मिलने वाली, मुशरिकीन की तरफ से पहुंचने वाली सजाओं के बारे में, तकलीफों के बारे में सवाल किया। ऐ खब्बाब, उस वक्त तकलीफें कैसी थी, किस तरह की सजाएं होती थी? हजरत खब्बाब रज़ियल्लाहु ताला उन्होंने जवाब देने के बजाय ये कहा, आई अमीरुल मोमिनीन, उन तकलीफों का क्या हम जिक्र करें, आप मेरी पीठ देख ले, उससे आपको अंदाजा हो जाएगा। आग जलाई जाती और मुझे आग के अंगारों के ऊपर लिटा देता। हजरत खब्बाब आगे बयान करते हैं, ऐ अमीरुल मोमिनीन, आग जब अंगारों में तब्दील हो जाती, जब जोश मारने लगती, मुझे आग के ऊपर लिटा दिया जाता था और आग भड़कती रहती और आग के अंदर में जलता रहता। कोई और चीज न थी जो इस आग को बुझा सके सिवाय मेरे जिस्म की चर्बी की। मेरी पीठ से जो चर्बी निकलती, आग में गिरती, उसकी वजह से कभी कभार आग बुझ जाया करती थी। इस तरह की तकलीफें। ओ मेरे भाइयों, इस ईमान के लिए हमें तो आजमाया ना गया, हमारे पास छोटा इम्तिहान आता है उसमें भी हम फेल हो जाते हैं। चंद टकों की लालच में अपने ईमान को खैराबाद कह देते, हम बेच देते। जरा अंदाजा लगाओ, खब्बाब से तो पूछो, ऐ खब्बाब तेरे दिल में कौन सा ईमान मौजूद था? हजरत बिलाल से पूछने की जुरत करो, क्या बिलाल तुमने कैसा ईमान पाया था, ईमान की हलावत तुमने किस कदर महसूस की थी, आज हम उस हलावत को क्यों नहीं महसूस कर पा रहे? ऐ खब्बाब, वो कौन सा ईमान था जो तूने जिसका टेस्ट, जिसका मजा चख लिया था, वो आज उस ईमान का मजा हमें क्यों नहीं आ रहा है? अल्लाह की कसम, खुद गरीबानों में झांको, दिल के कोने से खुद जब
तुम्हारे हराम खोरे की वजह से, तुम्हारे गलत काम करने की वजह से, शरीयत के खिलाफ जाने की वजह से तुम्हारे दिल के अंदर पर्दे पड़ गए, तुम्हारे दिल काले पड़ चुके हैं, इसीलिए तुम्हें ईमान की हलावत महसूस नहीं हो रही है। वरना आज भी आदमी अगर ईमान पे डट जाए, अल्लाह के अहकाम की पाबंदी करे, तो ईमान का टेस्ट उसका मजा पा लेगा। यही खब्बाब इब्न अरत रज़ियल्लाहु ताला अन्हु है, रसूल अकरम की खिदमत में आते हैं, ये बुखारी की रिवायत, और आकर अर्ज करते हैं, या रसूल अल्लाह, मुशरिकीन मक्का हमारे ऊपर बड़े बड़े मसाइब ढा रहे हैं, जुल्म सितम के पहाड़ तोड़ रहे हैं, अला तदउ लना, अल्लाह के रसूल हमारे लिए आप दुआ क्यों नहीं करते, अला तस्तनसिरु लना, आप हमारे लिए मदद क्यों नहीं करते। अल्लाह के रसूल काबे की दीवार से लगकर अपनी चादर को तकिया बनाकर आराम कर रहे थे, अल्लाह के रसूल ने अपनी चादर को समेटते हुए आप उठकर बैठ गए, अल्लाह के रसूल उठकर बैठे और कहा, अब्बा तुम जो बातें करते हो, अल्लाह की कसम तुमसे पहले जो लोग गुजरे वो इससे भी बड़ी बड़ी आजमाइशों से दो चार हुए, ऐ खब्बा ऐसी हालत में सब्र करो, सब्र करो, और तुमसे पहले जो लोग थे उन्हें इतना मारा पीटा जाता, हत्ता कि उनके जिस्मों से लोहे की कंघियों के जरिए से उनके गोश्त नोच लिए जाते थे, जिससे उनकी हड्डियां तक मुतासिर होती थी, मा यसरिफुहु ज़ालिका अन दीनिही, लेकिन फिर भी उन्हें ये सारी तकलीफें उसके दीन से न फेर सकी, वयदउ बिल मिन शारि अला मफ़रिक रासिही, और उनके सरों के दरमियान आरिया चलाकर जिस्म को दो टुकड़ों में पाट दिया जाता, फिर भी उन्हें इतनी बड़ी बड़ी सजाएं भी राह हक से ना फेर सकी, माया सिर्फ लालिका अंदीर ही, ये बड़े बड़े मसाइब उन पर ढाए गए, हत्ता के लोहे की कंघियों से गोश्त नोचे गए, गड्ढों में डालकर उनके सरों के बीचों बीच आरिया चलाकर जिस्म को दो टुकड़ों में बांट दिया गया, लेकिन अल्लाह अकबर, रिवायत में रावी हदीस कहते हैं माया सिर्फ लालिका अंदीर ही, लेकिन फिर भी वो अपने दीन से नहीं फिरते थे, अपने ईमान से समझौता नहीं करते थे, अपने दीन के साथ किसी भी किस्म का कोई कंप्रोमाइज नहीं करते। ओ मेरे भाई, कहां गया हमारा ईमान, कहां गया, कहां है हमारी मुसलमानी, ये सारी तकलीफें भी राह हक से नहीं हटा सकती। लयतिमन्नल्लाहु हादल अम्र, अल्लाह के रसूल फिर आगे कहते हैं, ऐ खब्बा सब्र करो, अल्लाह ताला इस अम्र को जरूर मुकम्मल करेगा, इस दीन को गलबा जरूर देगा, और दीन को जब गलबा हासिल हो जाएगा, रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, वैसी राकिब एक सफर करने वाला आदमी सफर करेगा, मिन सनआ इला हज़रमौत, हज़र मौत तक सफर करेगा, मा यखाफु इल्लल्लाह, उसके दिल में सिवाय अल्लाह के किसी का खौफ नहीं होगा। सब्र करो, लयतिमन्नल्लाह हादल अम्र, इस दीन को जरूर अल्लाह ताला गलबाता करेगा, और जब गलबा मिलेगा तो इस कदर खुशहाली होगी कि आदमी के दिल में अल्लाह के अलावा किसी दूसरे का डर नहीं होगा। ओ मेरे भाई, ये वाकयात मैं इसलिए लाता हूं ताकि हम अपने ईमान को फरोख्त ना करें, हम अपने ईमान को छोटी छोटी चीजों की कीमत ना बेचें, ईमान की कदर कीमत जाने। आज हमारी कौम की बेटियां प्यार और मोहब्बत के नाम पर, आज देखिए हिंदुस्तान के अंदर क्या कुछ नहीं हो रहा है, क्या कुछ नहीं हो रहा है, आज अपना ईमान बेच रही है, फरोख्त कर रही है, उसके जिम्मेदार कौन, कौन जिम्मेदार है, मुसलमान जिम्मेदार है। इनकी बड़ी बड़ी शादियां होती, शादियों के अखराज देख लीजिए, होश ठिकाने आ जाएंगे, बड़े बड़े हाल बुक किए जाते हैं, हर किस्म के अनवा व अकसाम के खाने होते हैं, और जेवरात होते हैं, बेशुमार जोड़े कपड़े होते हैं, शादी को इतना मुश्किल बना दिया कि आज मुस्लिम बच्चियां, मुस्लिम लड़कियां गैर मुस्लिमों के साथ आज अपने ईमान का समझौता कर रही हैं, उन्हें भी ईमान की कदर कीमत बताने की जरूरत है। हजरत सुमैया रज़ियल्लाहु ताला अन्हा से पूछो,
वो भी एक औरत थी, उनको मारा गया, पीटा गया, हर तरह की परेशानियां दी गई, हर तरीके से मुसीबतें उनके ऊपर ढाई गई, लेकिन हजरते सुमैया फिर भी अपने दीन से कभी भी समझौता नहीं करती। हजरते सुमैया के नाजुक हिस्सों में हत्ता के शर्मगाह में नेजा मारा गया, लेकिन हजरते सुमैया फिर भी अल्लाह के दीन को छोड़कर कभी भी उन्होंने कोई कंप्रोमाइज नहीं किया। अबू जहल तो आगे बढ़ रहा था, ए सुमैया अब तू क्या कहती है, तू कहती है अगर मोहम्मद के रब का इनकार कर दे, तू कहती है मोहम्मद का इनकार कर दे तो मैं तुम्हें छोड़ दूंगा अपनी जान बचाने के लिए, कौन सी बड़ी बात, इनकार कर दे। लेकिन नहीं, जिस्म को दो टुकड़ों में बंटवा दिया, अपनी जान हंसते हंसते अल्लाह की बारगाह में कुर्बान कर दी हजरत सुमैया ने। ओ मेरी कौम की बेटियों, वो कैसी औरत थी जो अपने जिस्म के टुकड़े टुकड़े करवा लेना तो गवारा कर लेती थी, लेकिन ईमान के साथ कोई समझौता नहीं, कहती थी है अबू जहल तुझे क्या पता, मैं तो अपनी आंखों से जन्नत देख रही, बेटा अम्मार है, बाप यासिर है और मां हजरत सुमैया, तीनों को एक साथ सजाएं दी जाती थी और तरह तरह की सजाएं, बार दफा तो पानी के अंदर इनके सर दबाकर इतनी देर रखा जाता था कि बिल्कुल दम घुटने वाला होता तब जाकर के निकालते, फिर इनसे कलमा कुफ्र बकवा लिए जाते। हजरत अम्मार रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से इस तरह के अल्फाज बकवा लिए, आए रसूलुल्लाह की खिदमत में, अल्लाह के रसूल काफिरों ने मुझे उस वक्त तक नहीं छोड़ा जब तक मैंने आपके ऊपर नाज़ेबा कलमात मैंने न कहे। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा तुम्हारा दिल क्या महसूस करता है, हजरत अम्मार ने कहा अल्लाह के रसूल मेरा दिल ईमान से मुतमईन है, कहा फिर जब भी काफिर इस तरीके से सताए तो उसी तरीके से तुम बोल देना जिस तरीके से वो कहे, अगर तुम्हारा दिल ईमान से मुतमईन है तो इल्ला उकरा वकल्बुहु मुतमईनुन बिल ईमान, अगर किसी के ऊपर जबरदस्ती कराई जाए, कलमा कुफ्र अदा करवाया जाए, अगर दिल में ईमान मौजूद है तो जबान से कलमा कुफ्र अदा किया जा सकता है अपनी जान बचाने के लिए, जिस तरीके से हजरत अम्मार ने। लेकिन हजरत सुमैया ने उन्होंने तो यह भी कहना गवारा नहीं किया, अपनी जान हंसते हंसते अल्लाह की बारगाह में कुर्बान कर दी, लेकिन कोई समझौता नहीं, कोई कहना। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का गुजर आले यासिर के पास से होता है, आप अम्मार यासिर और सुमैया को अजाब में गिरफ्तार देखते हैं, रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उन्हें सब्र की तलकीन करते हैं, सब्र आले यासिर فَإِنَّ مَوْعِدَكُمْ مَوْعِدُكُمُ الْجَنَّةِ، اے یاسر کے خاندان والوں صبر کرو صبر کرو، تم سے جنت کا وعدہ کیا جا رہا ہے، تم سے جنت کا وعدہ کیا جا رہا ہے۔ یعنی رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے آل یاسر کا لفظ استعمال کر کے یہ بتا دیا، اے یاسر کے خاندان والوں دوسرے صحابہ تو آئیں گے، ابو بکر آئیں گے جنت میں جائیں گے، عمر آئیں گے جنت میں جائیں گے، عثمان جائیں گے، علی طلحہ زبیر خالد ابن ولید اور اس جیسے صحابہ آئیں گے جنت میں جائیں گے، لیکن آل یاسر، اے آل یاسر تم ایسے لوگ ہو، ایمانی راستے میں تمہیں اس طرح ستایا گیا، تم نے اس طریقے سے قربانیاں دی کہ تم ایک ساتھ جنت کے اندر جاؤ گے، اس لیے صبر، اے یاسر کے خاندان والو صبر کرو تم ایک ساتھ جنت کے اندر جاؤ گے۔ میرے بھائیوں وہ کون سی چیز تھی جو انہیں صبر پر آمادہ کرتی، یہی ایمان کی حلاوت جو آج ہمارے یہاں سے ختم ہو چکا ہے۔ چلیے اور آگے بڑھتے ہیں، دو تین اور واقعات لیتے ہیں، بات ختم کرتے ہیں، بات لمبی ہو جائے گی، جمعہ کا وقت بڑا مختصر ہوتا ہے۔ حضرت فقیہ یہ بھی امیہ کے غلام تھے، بلال کی طرح ان کو بھی مارا گیا، ان کو بھی پریشان کیا گیا، ایک مرتبہ ان کے پیر میں رسی باندھ کر کے امیہ گھسیٹتے ہوئے باہر لے گئے اور گردن اتنی زور سے دبایا حضرت فقیہ کی زبان باہر نکلی۔ اور یہ صرف نہیں کہ غلاموں کے ساتھ یہ معاملہ ہوتا تھا، نہیں، ایمان لانے والا اگر مشرکین کے بڑے قریبی کیوں نہ ہو ان کو بھی اس طریقے سے سزائیں دیتے تھے۔ سہیل بن عمرو قریشی سردار ہے، ان کے دو بیٹوں نے اسلام قبول کیا، ابو جندل اور عبداللہ نے، جب سہیل بن عمرو کو پتا چلا کہ میرے دو بیٹوں نے اسلام قبول کر لیا
पैरों के अंदर रस्सी बांधकर दोनों बेटों को कैद तन्हाई में डाल दिया। साल हां साल कैदोबंद की सहूलतें दोनों बेटे झेलते रहे। आप अंदाजा लगाएं, और बेशुमार साहब है अब्दुल उज्जा, जिसका नाम ईमान लाने के बाद अब्दुल्ला पड़ा, अपने चचा से कहते हैं, मेरे चचा मैं मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास जा रहा हूं, मैं ईमान कबूल कर लिया, मैंने बहुत पहले ईमान कबूल कर लिया है, बस आपके इंतजार में था कि आप ईमान की दौलत कबूल करें और एक साथ हम रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जाकर मुलाकात करें, लेकिन आप ईमान कबूल करने वाले नहीं हैं मालूम हो गया, इसलिए आप मुझे इजाजत दीजिए, मैं रसूल के पास में जाना चाहता हूं। कहा, क्या कहा? ये बात है, ये सारी चीजें जिनका तुमने इस्तेमाल किया और तुम कर रहे हो मेरी दी हुई है, वापस करो। सारी चीजें वापस ही नहीं बल्कि जिस्म के अंदर जो कपड़े थे वो कपड़े तक उनके चचा ने करवा लिए कि ये कपड़े मैंने दिए, कपड़े उतार दे, कपड़े उतरवा लिए गए कपड़े तक। उनकी मां ने तरस खाती एक चादर दी, चादर के दो टुकड़े किए अब्दुल्ला ने, और एक टुकड़ा तोहबत बना लिया, दूसरा टुकड़ा कंधे पे लपेट लिया, और इसी हालत में मदीना की तरफ रवाना हो गए। तरह तनहा रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आते हैं, रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दो कपड़ों में देखा, उन्हें ज़ुल्बिजादैन के लकब से मुलक्कब किया, यानी दो कपड़ों वाला। और एक सहाबी बरवक्त नाम, बड़े मशहूर सहाबी है लेकिन नाम बरवक्त याद नहीं आ रहा, बड़े नाजो नाम में, अमीर घराने के थे, बड़े नाजो नाम में पले, आला किस्म की खुशबू लगाते थे, इनके कपड़े बाहर से आते थे, दूसरे ममालिक से, ईरान और हबश से बंद करके आते थे, आला किस्म की खुशबू, लोग समझ जाते थे कि फला शख्स का गुजर हुआ है, लेकिन ईमान की दौलत जब कबूल कर ली। वही सहाबी है जी जिनके इंतकाल के बाद कफन इतना छोटा पड़ गया कि सर ढांपते तो पैर खुल जाते, पैर ढांपते तो सर खुल जाता। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सर ढांपने का हुक्म दिया और पैर पर कहा कि घास खून डाल दो। जानते हैं इतने नाजो नाम में पला हुआ बंदा, एक अमीर घराने का बंदा, खुशहाल घराने का बंदा, ईमान की दौलत जब कबूल करता है, इस ईमान की दौलत को पाने के लिए दुनिया की सारी दौलतों को ठुकरा देता है। उनके घर वालों ने कैदोबंद की सहूलतें दी, बहुत दिनों तक बंद करके रखा एक अंधेरी कोठरी में, लेकिन फिर भी ईमान का दामन न छोड़ा। घर वालों ने देखा कि फिर भी ईमान नहीं छोड़ रहे, मजबूरन घर से बाहर निकाल दिया एक टाट पहने हुए, उसी हालत उसी बेसर उस सामानी में। जानते हैं हबशा की तरफ हिजरत करते हैं, अल्लाह हबशा हिजरत करने वाले वो सहाबा थे जिनको मुशरिकी बहुत ज्यादा सताते थे, रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इसलिए नहीं सता सकते थे क्योंकि आपके साथ अबू तालिब थे, अबू बकर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को नहीं सता सकते थे क्योंकि उनके जो खानदान थे उनके खानदान में बड़े बड़े रुसा पाए जाते थे, लेकिन जो कमजोर तबके के लोग थे उनको इसी तरीके से मारा जाता पीटा जाता, लेकिन कभी भी उन्होंने अपने ईमान के साथ कोई कंप्रोमाइज नहीं किया जिस तरह आज हम कर रहे हैं। जरूरत है समझने की ईमान की हलावत क्या है, ईमान की कदर कीमत क्या है। जानते हुए ईमान की दौलत को बचाए रखने के लिए अल्लाह से तौफीक मांगे, अल्लाह ताला हमें जब तक जिंदा रख इसी ईमान के साथ साबित रख। अल्लाह जब मौत आए तो इस हाल में कि हमारे दिल में मुकम्मल ईमान मौजूद हो। आमीन। तकब्बल या रब्बाना, बारक अल्लाह लना व लकुम फिल कुरान अल अज़ीम व नफ़अना।